ठंड का मौसम शुरू हो गया है और इसके साथ ही सर्दी, खांसी और गला खराब होने की प्रॉब्लम आम हो जाती है। आज की वीडियो में मैं यहाँ लेके आई हूँ एक 100% इफ़ेक्टिव रेमेडी, जिसे पी के आप इन सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। रेमेडी बनाने के लिए यहाँ हम सबसे पहले एक सॉस पैन लेंगे। सॉस पैन में 1 गिलास पानी डालेंगे। यहाँ हम पानी में 2 से 3 तेजपत्ते को तोड़ के डालेंगे। तेजपत्ता में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज होती है। ये इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है और सर्दी खांसी के दौरान नाक बंद होने की प्रॉब्लम को दूर करता है। इस रेमेडी में अब हम यहाँ 8 से 10 काली मिर्च डालेंगे। काली मिर्च गले के इन्फेक्शन, बलगम और खांसी को दूर करती है और इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। अब हम यहाँ 7 से 8 लौंग डालेंगे। लौंग एक नेचुरल एंटीसेप्टिक और पेन रिलीवर है। ये गले की जलन और इन्फेक्शन को कम करता है। अब हम यहाँ आधी इंच अदरक लेंगे। अदरक को आप यहाँ कूट के भी डाल सकते हैं, नहीं तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। अदरक में एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है। ये बलगम को पिघलाने में और गले की खराश को दूर करता है। लास्ट में अब हम यहाँ 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से हम एक बार मिक्स कर लेंगे। दालचीनी एक बहुत ही पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स है। ये बॉडी के अंदर के टॉक्सिन्स को निकालने में हेल्प करती है और सर्दी खांसी के जर्म्स को किल करती है। यहाँ हम पानी को तब तक उबालेंगे जब तक कि पानी उबलते उबलते आधा ना रह जाए और उसका कलर चेंज ना हो जाए। यहाँ पानी का कलर चेंज हो गया है। गैस की फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और एक स्ट्रेनर की हेल्प से छान लेंगे। लास्ट में हम यहाँ 1 चम्मच शहद डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। शहद न सिर्फ टेस्ट बढ़ाता है बल्कि गले को स्मूथ करता है और कफ को कंट्रोल करता है। ये काढ़ा न केवल सर्दी, खांसी और बलगम के लिए फायदेमंद है बल्कि आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, बॉडी को डिटॉक्स करता है और ठंड के सीजन में आपको हेल्दी और एनर्जेटिक रखता है। रोजाना सुबह या शाम 1 कप पीने से आपको सर्दी खांसी से जल्द छुटकारा मिल जाएगी।